दोस्तों तो आज की इस वीडियो में हम क्लोबेम टैबलेट के बारे में जानकारी लेंगे जो कि 625 mg की टैबलेट है। इसमें दो दवाइयां होती हैं, एमोक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लैवलानिक एसिड। एल्केम कंपनी का ब्रांड है। एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है और एंटीबायोटिक के क्या क्या फ़ायदे होते हैं आप जानते हैं। हालांकि मैं आपको बता देता हूँ, यदि किसी को फोड़ा फुंसी की समस्या होती है तो उससे छुटकारा दिलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यदि किसी को काफ़ी लंबे समय तक बुखार की समस्या रहती है तो डॉक्टर के द्वारा इसको बुखार दूर करने के लिए भी उपयोग में लिया जाता है। किसी का घाव हो जाता है, वो नहीं भर पाता है तो इसका उपयोग किया जाता है उसके घाव को भरने के लिए। साथ ही साथ यदि किसी को यूटीआई इन्फेक्शन है या फिर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा समय से उनको खांसी आ रही है, बलगम आ रही है, तो उस समस्या से भी छुटकारा दिलाने के लिए इस एंटीबायोटिक दवाई का उपयोग किया जाता है। हालांकि इस दवाई को कभी भी बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ में नहीं लेना होता है, वरना आपको नुकसान हो सकता है।